अगर तुम मीम कंटेंट बना के वायरल होना चाहते हो तो अभी से इन 3 फ्री एप्स को यूज करना स्टार्ट कर दो। सबसे पहले अगर तुम्हें रील्स के लिए परफेक्ट रिएक्शन चाहिए तो यूज करो फनी मीम्स जिप ऐप को, या तुम सारे ट्रेंडिंग मीम जिप्स को इजीली सर्च करके डाउनलोड कर सकते हो। अगर तुम खुद मीम्स क्रिएट करना चाहते हो तो यूज करो मिमेसिक ऐप को। ये एक कंप्लीट मीम एडिटर है। टेम्पलेट्स, कस्टम टेक्स्ट, स्टिकर्स सब फ्री में मिल जाते हैं। फाइनली मीम्स को अट्रैक्टिव बनाने के लिए चाहिए मीम साउंड्स। इसके लिए यूज करो मीम साउंडबोर्ड ऐप को, जहां तुम्हें हंड्रेड्स ऑफ ट्रेंडिंग मीम साउंड्स फ्री में मिल जाते हैं। ऐसे और भी क्रेजी एडिटिंग टिप्स के लिए मुझे फॉलो कर लो।